क्या आप जानते हैं दुनिया का सबसे लंबा, सबसे तेज और सबसे आधुनिक मेट्रो नेटवर्क किसी यूरोपीय देश में नहीं बल्कि चीन में है? जी हाँ दोस्तों, चीन ने सिर्फ गगनचुंबी इमारतों से ही नहीं बल्कि अपने भूमिगत और ऊंचाई पर दौड़ने वाले मेट्रो सिस्टम से भी पूरी दुनिया को चौंका दिया है। आज चीन का मेट्रो नेटवर्क 10,000 किलोमीटर से भी ज्यादा लंबाई में फैला हुआ है और हर साल नई लाइनों का उद्घाटन किया जा रहा है। यह लंबाई इतनी है कि अगर आप इसमें सफर करना चाहें तो पूरा भारत पार करने से भी ज्यादा दूरी तय हो जाएगी। बीजिंग, शंघाई, ग्वांगझोउ और शेनझेन जैसे बड़े शहरों की मेट्रो दुनिया की सबसे व्यस्त मेट्रो में गिनी जाती हैं। सिर्फ शंघाई की मेट्रो लाइन ही अकेले 800 किलोमीटर से ज्यादा लंबी है, यानी भारत की पूरी मेट्रो प्रणाली के बराबर। चीन की मेट्रो हर दिन 7 से 8 करोड़ लोगों को सफर कराती है। ये संख्या कई देशों की पूरी आबादी से भी ज्यादा है। सोचिए, जहां भारत का एक बड़ा राज्य इतना भीड़ संभालने में संघर्ष करता है, वहीं चीन की मेट्रो हर दिन करोड़ों यात्रियों को आसानी से एक जगह से दूसरी जगह पहुंचा देती है। चीन की मेट्रो